तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम जो आपका जो कीबोर्ड रहता है जो आपका उसको साउंड कैसे इनेबल करें, तो आज के इस वीडियो में इस बारे में बताएंगे। तो आप वीडियो पे बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो पहले अपने सेटिंग पे चले जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग मिल जाएगा, आप वहाँ चल जाएंगे। फिर उसके बाद लैंग्वेज एंड इनपुट में चल जाएंगे। फिर आपको नीचे दिखेगा इनपुट मेथड में मैनेज कीबोर्ड में आप चले जाएंगे। उसके बाद आप जी बोर्ड में चले जाएंगे। उसके बाद आप प्रीफरेंसेस में आ जाएंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं वॉल्यूम ऑन कीपैड, इसको आप बढ़ा सकते हैं। ये ऑन हो गया है। की प्रेस में आप देखेंगे साउंड ऑन की प्रेस, ये ऑफ रहेगा, को ऑन कर देना है। और यहाँ से आप वॉल्यूम को कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ऐसे ही टेक वीडियो के लिए। तो तब के लिए बाय बाय।